मशीन ये 8, 10, 12, 15 और 20 केवी है, सब में अवेलेबल है। अभी हम 15 केवी की विथ टाइमर मॉडल स्पॉट वेल्डिंग देख रहे हैं। उसमें हम आगे का स्पेसिफिकेशन देखेंगे। तो यहाँ पे हमको रोटरी स्विच दिया हुआ है 1 से 8 तक का, और एक यहाँ पे मशीन का ऑन ऑफ स्विच है। उसकी सप्लाई हम यहाँ पे देखेंगे। यहाँ पे 2 स्टड लिए हुए हैं, वहाँ पे सप्लाई हमको देना है, लाइन लिखा है। यहाँ पे कनेक्शन बॉक्स लगा होगा। और इसमें टाइमर वाली मॉडल में यहाँ पे हमको टाइमर का सेटिंग है। ये पावर पर्सन का बटन है, और ये यहाँ से हम टाइम कम ज़्यादा कर पाएंगे। ये टाइमर ऑन ऑफ का स्विच है, और ये स्पॉट वेल्डिंग होने पे साइकिल और सेकंड का दोनों का स्विच है। जैसे साइकिल पे हम चलाएंगे कम टाइमिंग लेगा, सेकंड पे ज़्यादा टाइमिंग लेगा। अब आगे हम उसका वेल्डिंग करके देखेंगे। ये अभी 1 mm प्लस 1 mm का सीट है, उसका हम वेल्ड करके देखते हैं। जैसे हम कोई अपना सीट है उसके जॉब के हिसाब से हम ये देखेंगे। अभी आगे हम देखेंगे, ये गैल्वेनाइज का दोनों सीट है। उसका पावर हमको ज़्यादा करना पड़ेगा गैल्वेनाइज में। 5 के ऊपर अभी किया हमने, टाइमिंग वही रखा है। अभी इसका वेल्ड करके हम देखेंगे। ये 1 mm प्लस 1 mm का ये गैल्वेनाइज का सीट है। उसमें पाउडर का भाग है, इसलिए हम 15 केवी में ये बहुत बेस्ट काम देगी। आगे हम देखेंगे उसमें ये जो 2 एंगल है 12 गेज का, ये आप देखेंगे दोनों एंगल भी वेल्ड हमने कर दिए हैं, और एंगल के साथ हमको पतरा भी वेल्ड करना है। ये भी हम कर पाएंगे। एंगल के साथ हम पतरा भी वेल्ड कर, अभी आप देख रहे हैं कैसे तरह हमने वेल्डिंग किया है।